ये एक ऑर्डिनरी होम थिएटर है। इसका फॉल्ट है यहाँ पे जो यूएसबी बोर्ड है। यूएसबी बोर्ड तो सही है, यहाँ पे एफएम का सब आ भी रहा है, लेकिन इसका सबवूफर में जो साउंड है शायद आपको सुनाई पड़ रहा होगा। इसका सबवूफर में साउंड नहीं आ रहा है। साउंड आना चाहिए, लेकिन इस तरह का साउंड आ रहा है। ये इसका सबवूफर का साउंड है, इस तरह का साउंड आ रहा है। हम यहाँ से ऑफ करते हैं। फिर से ऑन करते हैं। इस तरह का सबवूफर में साउंड आ रहा है। यहाँ इसका जो वॉल्यूम है, वॉल्यूम अप डाउन करने से भी इसमें साउंड में कोई चेंज नहीं हो रहा है। तो वॉल्यूम को हम अप डाउन कर रहे हैं, दोनों वॉल्यूम को ही अप डाउन कर रहे हैं। ये बेस का वॉल्यूम है, इसमें कोई चेंज नहीं है। ये भी कोई चेंज नहीं है। इसको हम पीछे से खोल के रखे हैं। ये इसका बोर्ड है, और इसका ये जो तार है, ये सबवूफर वाला तार है। सबवूफर का आईसी ये है, 2030 आईसी लगा हुआ है, 2030 TDA 2030। यहाँ 3 को आईसी लगा हुआ है। तीनों बॉक्स का तीनों बॉक्स मतलब 2 को बॉक्स का होता है, और एक सबवूफर तो इसी में लगा हुआ रहता है। सबवूफर का इसके अंदर जो सबवूफर लगा हुआ है उसका कनेक्शन यहाँ से, इसका आउटपुट वाला तार यहाँ से है। तो इसका छोटा बॉक्स हमको दिया नहीं है, इसलिए हम यहाँ पे, और बॉक्स का जो आउटपुट निकलता है, बॉक्स का आउटपुट निकलता है यहाँ से 1 2, और ये यहाँ पे ग्राउंड किया हुआ है। ये ग्राउंड, और ये कनेक्शन है, ये कनेक्शन है, और ये कनेक्शन है, और ग्राउंड कॉमन है इसका। तो हम यहाँ से 2 को तार लगा दिए हैं। एक ग्राउंड का लगाए हैं, एक ये छोटा स्पीकर का एक लगाए हैं। तब इसमें हम एक अलग से स्पीकर लगाए हैं, हमको छोटा बॉक्स दिया नहीं है। तो अब हम सप्लाई देके देखते हैं। सप्लाई हम जब भी देंगे सीरीज़ में देंगे। FM mode। इसमें तो FM का साउंड आने लगा है, FM मोड भी कह रहा है, साउंड आने लगा है। लेकिन इसका जो सबवूफर है, सबवूफर में साउंड कुछ भी नहीं है। पहले जो साउंड आ रहा था सबवूफर में, वही साउंड आ रहा है। इसको हम यहाँ से निकाल देते हैं। निकालने पर सबवूफर का साउंड वैसा ही आ रहा है। क्या फॉल्ट है इसमें? इस बोर्ड में ये जो कंडेंसर लगा हुआ है, कंडेंसर बस्ट किया है, मतलब इसमें हाई वोल्टेज आया था। और यहाँ जो 7805 है, यहाँ पे जो 7805 लगा हुआ है, इससे तो यूएसबी बोर्ड में सप्लाई जा रहा है। ये कंडेंसर को भी चेंज करना है, लेकिन इस कंडेंसर के चलते ये साउंड नहीं आ रहा है। अगर इस कंडेंसर के चलते ये साउंड आता, तो बाकी जितना भी बाकी जो 2 छोटा छोटा बॉक्स लगा हुआ है उसका भी साउंड ऐसा ही आता, लेकिन उसमें साउंड सही है।
तो इसलिए इस आईसी का ही ये प्रॉब्लम हमको लगता है। फिर भी हम एक बार देख लेते हैं इसका। इस आईसी का जो इनपुट सप्लाई है, इनपुट मतलब इनपुट सिग्नल जो मिलता है, इनपुट सिग्नल ये नंबर 1 पिन है, 1 नंबर पिन है, 1 नंबर पिन से मिलता है। 1 नंबर पिन में कोई भी, हम यहाँ पे चिमटा लगा रहे हैं, कोई भी साउंड नहीं आ रहा है, कोई भी वाइब्रेशन नहीं हो रहा है। यहाँ साउंड आना चाहिए, साउंड नहीं आ रहा है, तो मतलब ये आईसी ही ख़राब है। पहले तो हम इस आईसी को चेंज करेंगे। चेंज करने के बाद वहाँ पर जो कंडेंसर है, वो कंडेंसर को भी हम बाद में चेंज करेंगे, लेकिन वो कंडेंसर के चलते साउंड ऐसा हो रहा है, ऐसा नहीं है। कंडेंसर ख़राब भी रहेगा तो भी इसमें साउंड आएगा। तो इस आईसी को हम निकाल के चेंज करते हैं, चेंज करके फिर वापस आते हैं। इस बोर्ड में हम आईसी को चेंज कर दिए हैं। ये जो आईसी है, इस आईसी को चेंज कर दिए हैं, और ये दोनों आईसी जैसा था वैसा ही है। और इसमें जो कंडेंसर ख़राब था, बोर्ड को उल्टा करते हैं। इसका जो कंडेंसर ख़राब था, ये जो कंडेंसर है, यहाँ पे जो कंडेंसर है बस्ट किया था, वो कंडेंसर अभी हम चेंज नहीं किए हैं, वो कंडेंसर वही लगा हुआ है। और ये कंडेंसर तो सही है। अब इसमें हम सप्लाई देके देखते हैं साउंड आता है नहीं आता है, क्या होता है, सप्लाई देके देखते हैं। ये इसका तार हम लगाए थे स्पीकर में लगाने के लिए अलग से, लेकिन इसको अभी हम लगाएंगे नहीं। इसका ऊपर में साउंड आता है या नहीं, उसको हम देखते हैं। ये जो आईसी हम चेंज किए हैं, आईसी चेंज करने के बाद ऊपर में साउंड आता है या नहीं, उसको हम देखेंगे। इसमें जो आईसी लगा हुआ था, ये आईसी था, इसमें TDA 2030 सीरीज में सप्लाई देते हैं। हाँ, साउंड तो आने लगा। और फिर से देखते हैं। और फिर से देखते हैं। हाँ, साउंड इसका सही आ रहा है। अब इसका जो कंडेंसर यहाँ बस्ट किया था, ये कंडेंसर को हम चेंज करके इसको सेटिंग कर देंगे, ये कंप्लीट हो जाएगा। इसमें और कोई काम है नहीं। इसका कंडेंसर को हम चेंज कर दिए हैं। बाईस से में 25 वोल्ट का लगा हुआ है, तो था भी वही। नीचे कंडेंसर और लगा हुआ है, वो सही है, उसको छोड़ दिए हैं। इसमें ये कंडेंसर लगा हुआ था। इसके जगह पे वैल्यू सेम है, लेकिन ये अच्छा कंडेंसर है। ये जो कंडेंसर है, ये इससे ज़्यादा टेम्पर लेता है। अब इसमें हम सप्लाई देके देखते हैं। सप्लाई दे दिए। हाँ, साउंड भी आ रहा है। सब कुछ सही है। अगर पसंद आता है तो लाइक, सब्सक्राइब और शेयर कर देना।